it's so unique that you can go, you can start it from anywhere, and it just got absolutely no link to anything. So you see, instead of the pages, we have like envelopes, individual envelopes. This is again very unique. Great job, people. Let's go start. So this is she. I had a bad dream. I've already gone most of the dialogues and the conversations have already gone viral. So they are a compilation of our best conversations of all time. Wow. All I can say is wishing you lots of luck. I don't need to say it because it's already gone bad. It's a lot of people will definitely buy it. You don't need, probably do not even need luck. But yeah, lots of wishes from my end. This is great. Like, by the opens, you guys, I want you guys to talk. I'll maybe ask you about the cover page, and then I'll maybe tell you about the illustration, how it's a fortune. And keep talking. Like, she will have an easy task. I have very serious things. Rolling. So here, I think let's start with the cover illustration. What do you think about the cover? I think it's fabulous. It's super unique, the way it's been designed and the way it's been created. I will not say this because I'm sitting here writing something, but it actually, I actually find this very unique because I've been reading a lot of books, but usually this kind of uniqueness, you know, doesn't come into your eyes, and I think this definitely is very unique. Yes. So you also see there are fortune cookies here, and then there is one that's open. So that's what you say is that they pick something out of it, like fortune cookie. You know, you just get. Right. That's exactly how it's been designed. Exactly. So it stays with the reader's mind. It's an absolutely. Which I was not aware of. I think it makes a lot of sense because at times I've realized one line actually, you know, said in a moment of any point of time, someone's destiny can actually have the power to transform. This has happened with me during that when I said something or just created a thought that I made, first messages I have given people said, you know, that yours transformed our life. So this makes a lot of sense. Yes. And you know, the way it stays with you, like, you know, for years to come. The one line, I think that is the जिससे आपकी उम्मीद बन जाती है और कहीं ना कहीं आपको लगता है कि आपका पर्सपेक्टिव चेंज हो जाता है लाइफ का, तो कहीं ना कहीं वो आपकी लाइफ का एक्सपेक्ट है. It's the same again. It says, she, I had a bad dream. It was a nightmare. He, what was the dream about? She, while taking quick breaths. I was typing. It's the same. Let's try maybe something else. Yeah. She, we are soul sisters. I can do anything for you. She, are you sure? Try me. Can you lend me your favorite lipstick for a day? No. This is cute, man. इसमें ये आम किताबों की तरह नहीं है जिसमें कि यू नो बहुत सारे पेजेस होते हैं और फिर कहानी होती है. इसमें ऑनवलप्स हैं जो पुराने ज़माने में, यू नो, इफ़ यू गो बैक टू द पोस्ट कार्ड, बिकॉज कंपनी का नाम भी पेपरलेस पोस्ट कार्ड है, तो आई जस्ट शो यू टू व्हाट एग्जैक्टली इट इज. कैन यू सी दिस? इसमें अलग अलग तरह के ऑनवलप हैं और उन सभी ऑनवलप में एक एक पोस्ट कार्ड है. मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ. सॉरी, ये वाला खाली है. और इस पोस्ट कार्ड में कुछ कॉन्वर्सेशंस हैं, कुछ डायलॉग्स हैं जो कि बहुत ही वायरल हो चुके हैं ऑलरेडी, यू नो, पेपरलेस पोस्ट कार्ड्स के जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उसके ऊपर, और वहाँ से यू नो बेस्ट 30 डायलॉग्स उठाए गए हैं. मैं डायलॉग एक्चुअली रीड करके दिखाता हूँ, तभी आपको समझ में आएगा एग्जैक्टली क्या है, क्योंकि इसके अंदर एक लाइफ की सीख छुपी हुई है. एक मॉडल है और जिसकी वजह से, यू नो, आई एम श्योर लॉट ऑफ पीपल फाइंड इट वेरी इंस्पायरिंग एंड वेरी ट्रांसफॉर्मिंग. एंड इट सेज शी. So this is a conversation between he and she. She says, everyone has secrets. He says, I'm sure. She says, some are vocal and share them. Others become poets. Wow, kya baat hai. This is amazing.
ये ज़िंदगी का सच है एक्चुअली, ऐसा ही होता है कि कुछ चीज़ें जब जहन में रह जाती हैं तो इंसान शेर व शायरी करना शुरू कर देता है और कहीं ना कहीं कविताएं लिखना शुरू कर देता है, कहीं कागज़ पर बयान करना शुरू कर देता है। सो दिस इज़ अमेजिंग, अपने आप में एक अनोखी किताब है और मैं ज़रूर चाहूँगा कि आप लोग इसको ख़रीदें, इसे पढ़ें। हो सकता है कि इसमें से कोई ऐसी एक लाइन हो जो आपके दिल को छू जाए और कहीं ना कहीं आपकी लाइफ का पर्सपेक्टिव शायद बदल जाए, क्योंकि इट्स वेरी इंस्पायरिंग। यार मुझे लगता है मैंने अभी अभी 2 सेकंड पहले जो पार्ट पढ़ा, मुझे लगता है वो वाकई में बहुत फेवरेट है अपने आप में। इससे पहले भी एक पढ़ा था जिसमें सोसाइटी की जजमेंट के बारे में बात की थी, बट आई थिंक ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि कुछ सीक्रेट्स आप शेयर करते हो, कुछ सीक्रेट्स यू नो जब आप शेयर नहीं करते तो आप यू नो कविताओं में लिखना शुरू कर देते हो या शेर व शायरी में लिखना शुरू कर देते हो, तो अपने आप में बहुत यूनिक चीज़ है डेफिनेटली। यार मैं बचपन से किताबें पढ़ रहा हूँ, मुझे किताबें पढ़ने का बहुत शौक है, मुझे बहुत मज़ा आता है एक्चुअली किताबें पढ़ने में, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपकी लाइफ बहुत छोटी है सिर्फ और सिर्फ एक्सपीरियंस से सीखने के लिए। किताबें अपने आप में बहुत बड़ा एक्सपीरियंस होती हैं, बहुत सारे लोगों का तजुर्बा होता है उन किताबों के अंदर कागज़ पर लिखा हुआ, तो आप उस तजुर्बे को हासिल करते हो और फिर अपने अंदर समेट लेते हो। तो किताबें अपने आप में एक बहुत दे हैव द पावर टू ट्रांसफॉर्म यू एंड दे हैव द पावर टू हेल्प यू जब आपको उसकी बहुत ज़रूरत होती है। मुझे एक्चुअली सभी तरह की किताबें पढ़ना पसंद है, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा नॉन फिक्शन पढ़ता हूँ। मैं फिक्शन में बहुत ज़्यादा नॉन फिक्शन किताबें पढ़ता हूँ। फिक्शन में मैंने शायद आखिरी चेतन भगत साहब की कुछ किताबें पढ़ी होंगी क्योंकि वो हमारे साथ नजवली में थे। इज़ अ वंडरफुल मैन, ही रियली हेल्प अस आउट विद एवरीथिंग, सो उनकी किताबें कुछ इंटरेस्टिंग लगती हैं मुझे। बट मैं बहुत ज़्यादा फिक्शन किताबें पढ़ता हूँ, नॉन फिक्शन सॉरी, जिसमें लाइफ के लेसन लिखे होते हैं। शेयर एंड ग्रो स्पॉटलाइट हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है, शेयर एंड ग्रो, अप्रॉक्सीमेटली पिछले 1.5-2 साल से हम इस पर काम कर रहे हैं, जिसमें हम लाइफ लर्निंग लेसन्स और लाइफ एजुकेशन के बारे में बात करते हैं। अलग अलग स्कूलों में, कॉलेजों में जाते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में जाते हैं, मिसेज इंडिया इंटरनेशनल के कंटेस्टेंट्स को ट्रेन किया हम लोगों ने कॉर्पोरेट्स में, कंपनीज़ में, और उसी का एक छोटा सा सेगमेंट हम लोगों ने निकाला है कुछ 4 हफ्ते पहले, जिसका नाम है शेयर एंड ग्रो स्पॉटलाइट। और इसमें हम सेलिब्रिटीज़ को बुलाते हैं स्पॉटलाइट में और उनके कुछ एक्सपीरियंसेस हम उनसे शेयर करवाते हैं, हम खुद अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं। हम चाहते हैं कि एक दूसरे के एक्सपीरियंसेस से लर्निंग हो, अनलर्निंग हो, थोड़ा ग्रोथ हो एक दूसरे की। और उनके इतने अच्छे अच्छे यू नो, क्योंकि सेलिब्रिटीज़ हैं, बहुत सारे लोग आइडलाइज करते हैं उनको, तो दे ऑल्सो हैव द पावर टू ट्रांसफॉर्म एंड इंस्पायर सो मेनी पीपल। एंड हम चाह रहे हैं कि उनके थाट्स, अच्छे अच्छे थाट्स, उनकी जो सोच है, उनकी जो खामियाँ हैं, जो गलतियाँ हैं, वो आएँ अप यू नो साथ में कुछ सीखें हमसे, कुछ हम उनसे सीखें और लोगों तक पहुँचें एंड यू नो कहीं ना कहीं एक दूसरे की ग्रोथ हो। मैं बस इतना कहना चाहूँगा, प्लीज़ सबसे पहली बात तो यह है कि ये जो किताब है जिसका नाम अनबुक है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर खरीदिए। ये बहुत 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 मुझे लगता है कि काम आएंगे आपके। इट हैज़ ऑल द इंग्रेडिएंट्स ऑफ अ ब्यूटीफुल बुक। एंड एज फार एज माई चैट शो इज़ कंसर्न, आई वुड जस्ट से टू ऑल माई फैंस और ऑल माई व्यूअर्स, प्लीज़ डू, आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया है इतने टाइम से, थोड़ा सा सपोर्ट इसको भी दीजिए। एंड मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हमारे टॉक शो या हमारे चैट शो के थ्रू शायद हम भी ये कोशिश कर रहे हैं कहीं ना कहीं आपके दिल को छूने की, कहीं ना कहीं शायद हमारे चैट शो के थ्रू आपको कोई एक नया पर्सपेक्टिव मिल जाए लाइफ के लिए, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन का मोटिव यही है कि बातों बातों में कोई बात निकल जाए जो आपके जहन को छू के चली जाए। सो बस यही है, दुआएं मांगते हैं और आप लोगों का प्यार, आप लोगों का अफेक्शन, वार्मथ की ज़रूरत हमें। थैंक यू सो मच।